दोस्तों, गार्डनिंग में बहुत पेशेंस की ज़रूरत होती है। ये देखिए, साइकस का बेबी प्लांट है। पिछले साल 2024 अगस्त में मैं दिल्ली गई थी और वहाँ से एक बहुत बड़े साइकस के पेड़ से इसको लेके आई थी और अच्छा सा सॉइल मिक्स बना करके इसको लगा दिया था। और साल भर मैंने इसको वॉच किया लेकिन कोई ग्रोथ नहीं थी। और ये देखिए, अचानक जुलाई 2025 में मुझे इसमें न्यू ग्रोथ दिखी और बहुत खुशी हुई और तीनों प्लांट मेरे लग गए हैं। और ये तो वही बात हो गई, देर आए पर दुरुस्त आए।